कभी कभी अचानक से जब हम उठते बैठते हैं या घुटनों को मोड़ते हैं तो उसमें से कट कट की आवाज़ आती है, जिसे हम सुनकर भी अनसुना कर देते हैं, क्योंकि ना तो हमारे घुटनों में दर्द होता है और ना ही सूजन, और हम उस आवाज़ को नज़रअंदाज कर देते हैं। वैसे तो ये कोई बीमारी नहीं है, लेकिन बीमारी का संकेत ज़रूर है। आपको बताते हैं आवाज़ आने का कारण। इस कटकट की आवाज़ को क्रेपिटस कहा जाता है। जब जोड़ों के भीतर रहने वाले द्रव में हवा के नन्हे नन्हे बुलबुले फूटते हैं तो यह आवाज़ आती है। कई बार जोड़ के बाहर मौजूद मांसपेशियों के टेंडन या लिगामेंट्स की रगड़ से भी आवाज़ सुनाई देती है। अगर आपको अक्सर यह समस्या होती है तो यह गठिया का या हड्डियों के जोड़ों में लुब्रिकेंट की कमी का संकेत हो सकता है। यह समस्या कैल्शियम की कमी के कारण भी हो सकता है, इसलिए आप अपने शरीर के कैल्शियम को पूरा करने के लिए कैल्शियम युक्त चीज़ों का सेवन करें। ऑस्टियोआर्थराइटिस क्या है? ऑस्टियोआर्थराइटिस एक तरह का गठिया रोग है जिसमें हड्डियों के सिरों पर लचीले ऊतकों की संख्या कम हो जाती है। घुटनों के जोड़ों पर मौजूद कार्टिलेज धीरे धीरे खत्म हो जाता है। जैसे ही क्षतिग्रस्त घुटना का जोड़ गति करता है, इसमें टूटने या चटकने जैसी आवाज़ आती है, जिसे घुटने की चिरचिराहट कहते हैं। यह आवाज़ घुटनों में अक्सर होती है और आमतौर पर दर्द नहीं देती। बच्चों की हड्डियों की आवाज़ से ना डरें। अगर आपके बच्चों की हड्डियों से भी आवाज़ आती है तो यह नहीं सोचें कि उसकी हड्डियां कमज़ोर हैं, क्योंकि आवाज़ आने का मतलब है कि उसकी हड्डियों में हवा बहुत है, जिस कारण बुलबुले बनकर फूट जाते हैं और यह आवाज़ उत्पन्न होती है। इसलिए घबराने की जरूरत नहीं, लेकिन समस्या ज़्यादा है तो डॉक्टर से जांच अवश्य कराएं। इस कटकट की आवाज़ को ख़त्म करने का आयुर्वेदिक इलाज। रोज़ाना व्यायाम करें, जिससे आपके शरीर की हड्डियां मजबूत होंगी। वह सांस की एक्सरसाइज ज़रूर करें ताकि हमारे शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा सही रहे और शरीर की ज़रूरत से जो अधिक वायु है वह बाहर आ सके और हम ऊर्जावान महसूस कर सकें। रात को मेथी के कुछ दाने पानी में भिगो दें। व सुबह को उस पानी को अच्छे से गर्म करके पी लें अथवा दानों को चबा चबा कर खा लें। घुटनों का दर्द व कटकट की आवाज़ से आपको राहत मिलेगी। एक गिलास दूध में थोड़ी सी हल्दी डालकर पिएं, दर्द में राहत मिलेगी व शरीर में कैल्शियम की पूर्ति होगी। हर श्रृंगार के पौधे के 5 पत्ते लें, उन्हें 1.5 गिलास पानी में डालकर उबालें और जब वह पानी आधा गिलास हो जाए तो उसे छानकर पी लें, जिससे दर्द, सूजन व आवाज़ तीनों में राहत मिलेगी। गुड़ चने का सेवन जरूर करें, इससे हड्डियों की कमजोरी दूर होगी। ऐसे और वीडियोज़ के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।